ये हम आपको चला के दिखाते हैं। ये स्कूटर है, ये हमारा हम पहले आपको ये खाते हैं रोलर है। ये हमारा छोटा भाई है, ये इसको पकड़ता है। अरे भाई छोड़, स्कूटर है। रोलर कहाँ गया? मैं ऐसे ही चलता था। ये मेरा छोटा भाई, देखें ये इसके पैडल है, ये इसकी लाइटें हैं, कितनी स्टेबल से जा रही है। ये देखें इसका बटन है। देखते हैं ये करता है। ये बहुत किससे ये अलगा ये है ये ड्रोलर, ये वाई बाइक का। ये देखें इसका भी ऊपर ये स्टिकर लगे हैं, पीछे भी ये इसके भी ऐसे लगे हैं। इसके टायरों पे भी हैं, इसके टायरों पे भी लाइटें हैं। देखें इसके टायरों पे भी है, आगे भी है। ये देखिए इसका पैडल है, से घूम रहे हैं ऐसे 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 करके। इसको रोके फिर दूसरा भी रुक जाता है। और ये हमारा ये देखें हेलीकॉप्टर। और ये देखिए हमारे न्यू बाइक का। ये देखिए ये लेते हैं ऐसे ऐसे हो जाता है। मेरा छोटा भाई भी ना इसको ऐसे करते हैं। चलो मेरे छोटे भाई के पास जाओ, मुझे छोड़े। इसके पास जाओ, इसके ऊपर जा। ये देखिए इसके ऊपर हम लोग लेके डाले हैं। मैं छोटे भाई के पास ये हमें बहुत प्यारा भी लगता है। ये हमारा छोटा सा भाई है, ये हमें इतना सा प्यारा लगता है ना। ये मेरा छोटा सा भाई, देखें खाते हैं। ये मेरा छोटा भाई है, देखें वो देखें। ये देखिए इसने गिरा दिया। आपको देखनी होगी क्या है, को लाइक और सब्सक्राइब करना होगा। ये देखिए जाल को सीधा कर दिया। आपको कोई चीज पहले मेरे छोटे भाई के पास डिलीवर करने जाते हैं। भाई मेरे छोटे भाई के पास डिलीवर करना गया था, मेरे छोटे भाई ने ऐसे कर लिया था। ये जीप है, वो देखते हैं ये जीप है। मैंने छोटे भाई को बता देना। इसका नाम है टकला बॉस। इसका नाम है टकला बॉस। हेलीकॉप्टर के पास ले जाते हैं, हेलीकॉप्टर को उड़ा कर फिर इसको भी उड़ाते हैं। ये देखेगा इसने स्कूटर को गिरा दिया। अब स्कूटर को डालते हैं, ले जाते हैं, ऐसे इसको डाल देते हैं। अगर कितने खिलौने हैं और ये थे एक ऊपर क्यों डालना पता नहीं। इसे ऊपर डालते हैं और ये थे कि पता नहीं क्यों ऊपर डाल रहा है। अरे किसकी हिम्मत है इतनी।
कोई नहीं खा पाया। मोटरसाइकिल ने पता नहीं ऐसे क्यों करी है। और ये देखिए जैसे भी करे तो ये ऊपर खा रहा है। ये देखिए हेलीकॉप्टर पर भी इतने दिमाग का क्या करेगा ये। चलो देखते हैं पहले। ये देखिए गाइस देखो मैं छोटी में सांस मार गिरा दी है। जैसे भी करे कोई मैं इधर उठा लूंगा। जब ऐसे मैं को घास की तरफ उड़ा दूंगा। चलो अब लगाते हैं।